الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وآقاءنا وأمجدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز علماء دين اور سامعین اکرام، پردہ نشین ماں اور بہنیں، اللہ رب العزت کا کرم و احسان ہے کہ آپ لوگوں نے مغرب کے بعد سے بالکل دل جمعی کے ساتھ یہاں بیٹھے ہیں اور بچوں کے پروگرام کو سماعت فرما رہے تھے، سن رہے تھے، بڑے دل کے ساتھ سن رہے تھے، شوق سے سن رہے تھے. اللہ تعالی آپ لوگوں کے یہ سننے کو قبول فرمائے. تو میں بس 15 منٹ کے لیے بیٹھا ہوں. اصل میں حضرت مولانا تشریف لانے والے ہیں، وہ یہاں بیٹھیں گے، آپ لوگوں کو سنائیں گے. میں تو ہر گھڑی آپ لوگوں کو سناتا ہی رہتے ہوں، آپ لوگ خوب سنے ہیں مجھے. بس میں 15 منٹ کے لیے بیٹھا ہوں اور حضرت کے ناصحانہ کلام آپ بالکل مسلسل 1 گھنٹہ سنیں گے انشاءاللہ. تو بزرگوں دوستو، اللہ کا کرم و احسان ہے کہ پورے سال آپ لوگوں نے اپنے بچے کو ہمارے یہاں بھیجا اور ایک سال کے بعد آپ لوگوں نے اپنے بچوں کو دیکھا کہ ایک سال کے اندر آپ کے بچوں کے اندر محنت کیا ہوا، خود آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. میرے عزیز، یہ دینی علم ہے اور دینی علم آج کے دور میں سیکھنا بہت ضروری ہے. دینی علم آج کے دور میں سیکھنا بہت ضروری ہے، بے حد ضروری ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلم، تم میں سب سے بڑھیا انسان وہ ہے جو قرآن خود سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. ہمارا اسلام جو ہے علم کے اوپر سب سے زیادہ زور دیا ہے، بہت تاکید کیا ہے کہ تم سیکھو اپنے نبی پیارے حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اللہ جو سب سے پہلے آیت نازل کیا ہے وہ اقرأ باسم ربک الذی خلق کیا. تو مسلمانوں، اسلام کو سیکھو، پڑھنا بہت ضروری ہے. اگر آپ نہیں پڑھو گے تو آپ اچھے بیٹے نہیں بن سکتے، اگر آپ اسلام نہیں پڑھو گے تو اچھے آپ شوہر نہیں بن سکتے، اگر اسلام آپ نہیں پڑھو گے تو اچھے تاجر بھی نہیں بن سکتے، اگر اسلام آپ اچھے نہیں پڑھو گے
पढ़ोगे तो आप अपने अच्छे पड़ोसी भी नहीं बन पाओगे। आप अच्छे पड़ोसी बनने के लिए, अच्छे बाप बनने के लिए, अच्छे औलाद बनने के लिए, अच्छे रिश्तेदार बनने के लिए तो तुम्हें इस्लाम को पढ़ना होगा, बहुत जरूरी है। इसलिए कि जो इंसान शरीयत को नहीं पढ़ा, शरीयत को नहीं समझा, तो वो बाप का भी हुकूक अदा नहीं कर सकता। जो बाप शरीयत को नहीं पढ़ा, वो अपने औलादों का भी हुकूक अदा नहीं कर सकता। जो बीवी शरीयत नहीं पढ़ी, वो अपने शौहर के हुकूक अदा नहीं कर सकते। और जो शौहर शरीयत नहीं पढ़ा है, वो अपनी बीवियों का हुकूक अदा नहीं कर सकता। तो मेरे अजीज, इसलिए बहुत जरूरी है दीनी इल्म के ऊपर तवज्जो दो। आप लोग काबिले मुबारकबाद हो। मैं आप लोगों को मुबारकबाद देता हूँ कि आप लोग जहाँ दुनियावी इल्म के वास्ते बच्चों को भेजते हैं, उससे ज्यादा आप सुबह उठते ही अपने बच्चों को मस्जिद में भेजते हैं। ये बड़ी खुशी की बात है और आप लोग मुबारकबाद के काबिल हो। मैं आप लोगों को मुबारकबाद देता हूँ, इसलिए कि हमारे मस्जिद में बच्चे तकरीबन 100 से ज्यादा हैं। और ये सब आप लोगों की मेहनत की वजह से है कि आप लोग सुबह से उठकर अपने मोहब्बत को बालाए ताक रख के सर्दी के दिन में, ये ठंडे के मौसम में, ये कोहरा के अंदर फिर भी आप अपने बच्चों को जगाते हो और ठंडे पानी में मुंह दिलाते हो। और ये कोहरा में जो किसी तरफ दिखता भी नहीं है, सामने नजर भी आता नहीं है, लेकिन आप अपने बच्चों को मस्जिद भेजते हो कि जा बेटा वहाँ जा, और वहाँ जाकर वहाँ सुन्नत सीख कर आ, वहाँ जा वहाँ कलमा सीख कर आ, वहाँ जा वहाँ नमाज सीख कर आ, वहाँ जा वहाँ कुरान सीख कर आ। इसलिए आप सुबह ये कोहरा में भी अपने बच्चे का ख्याल नहीं करते हैं। बच्चे की तबीयत खराब हो जाएगी, बच्चा बीमार पड़ जाएगा, लेकिन फिर भी आप उसका परवाह न करते हुए आप मस्जिद में बच्चा भेजते हो। इसलिए आप काबिले मुबारकबाद हो, आप तारीफ के लायक हो। इसलिए मैं सभी हजरात से कहता हूँ, जिस हिसाब से आप कर रहे हो, ये बच्चा आगे चलकर तुम्हारा फर्माबरदार औलाद बनेगा, ये आगे चलकर तुम्हारे आंखों को ठंडक पहुँचाने वाला बनेगा, आगे चलकर ये तुम्हारे हुकूक अदा करने वाला बनेगा। आज आप मोहब्बत को पालाए ताक रखे हो, कल ये जब तुम बुढ़ापे को आओगे, उस वक्त तुम्हारा अभी जो भेज रहे हो, उस वक्त तुम देखोगे कि जब मैं बचपन में बच्चा को भेजा था, आज उसका समरा काटोगे, बुढ़ापे में वो तुम्हारा हाथ पकड़ेगा, वो तुम्हारा बुढ़ापे का सहारा बनेगा, वो तुम्हारे दिलों को ठंडक पहुंचाने वाला औलाद बनेगा। क्यों ना उसने हुजूर के इरशाद को पढ़ा है, हुजूर के किरदार को पढ़ा है, हुजूर के सीरत को पढ़ा है, और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत को पढ़ने वाला इंसान वो कभी भी बाप की नाफरमानी नहीं कर सकता, वो अपनी माँ की नाफरमानी नहीं कर सकता, वो अपने बड़े भाई के साथ बदसलूकी नहीं कर सकता, वो अपने छोटे भाई के ऊपर जुल्म नहीं कर सकता। इसलिए कि उसने आकाए नामदार, सरवरे ताजदार, बेकसों के गमगुसार, सैयदुल अबरार हुजूर सैयदिना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ा, और जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ा हो, आपके अखलाक को पढ़ा हो, आपके किरदार को पढ़ा हो, तो कसम खुदा की वो अपने पड़ोस के लिए अच्छा पड़ोसी साबित होगा, वो अपने रिश्तेदारों के लिए अच्छा रिश्तेदार साबित होगा, वो अपने हमसायों के लिए अच्छा हमसाया होगा, वो अपने हम वतनों के लिए अच्छा हम वतन बनकर दिखाएगा। मेरे अजीज, मैं इतने ही अपने बातों को खत्म करता हूँ। बस इतना ही आप लोगों से गुजारिश है कि जिस तरीके से अब भी आप अपने बच्चों को भेजते हैं, बच्चों के मार खाने पर भी आपको तकलीफ नहीं है, और बच्चों को यह सर्दी में भेजने में तकलीफ नहीं है, गर्मी के मौसम में भेजने में तकलीफ
तकलीफ नहीं है, ऐसा ही निजाम बना के रखो, इसलिए कि हमारा बच्चा कुरान पढ़ने वाला बने। जब हमारा आखिरी वक्त होगा तो उस वक्त हमारा बच्चा, हमारा बेटा, अपनी बेटी हमारे कान के पास बैठकर सूरह यासीन की तिलावत करने वाली बनेगी, हमारे मौत पर वो अपना हाथ उठाने वाली बनेगी। तो इसलिए मेरे अजीज, अगर आप अभी न पढ़ाओगे तो फिर वो आप कंदनी के आलम में रहोगे, वो दूसरों को तलाश करने जाएगा कि कोई आओ मेरे बाप के कान में सूरह यासीन पढ़कर फूंक मार दो। लेकिन जब तुम्हारा बच्चा पढ़ा होगा, उसे ढूंढने की जरूरत नहीं है, वो खुद अपने बाप, अपनी माँ, अपनी दादी, अपनी बहन, अपनी बीवी, जो भी मरीज हो जिसका वक्त आए, वो उसके कान में क्या करेगा ना, सूरह यासीन पढ़कर फूंक मारने का काबिल, वो सलाहियत रखता है, वो फूंक मार देगा। इसलिए मेरे अजीज, आप लोग बड़े काबिल मुबारकबाद हो, घरोडिया के सारे हजरात काबिल मुबारकबाद हो, आप लोगों ने बहुत बहुत अपने दिल के ऊपर पत्थर रखकर अपने बच्चों को मकतब भेजा है, यही मकतब असल सीना है, यही मकतब से निकलकर बच्चे मदरसा जाते हैं और मदरसा में हाफिज भी बनते हैं, मदरसा में आलिम भी बनते हैं, और अगर एक आलिम बन गया तो पता नहीं कितने लोगों को बख्शवाएगा, ये मालूम नहीं है कितनों को बख्शवाएगा मेरे अजीज। इसलिए मकतब कोई छोटा मोटा चीज नहीं है, मकतब ने अपने बच्चों को भेजो, जिस तरह भेजते हो उसी तरह बिल्कुल हमेशा कभी भी नागा मत करो, अपने बच्चों को भेजो। बस इतने ही कह के खत्म करता हूँ और दावत देता हूँ कि हजरत मौलाना सालेहुज़्ज़मा साहब यहाँ तशरीफ लाए और अपना नासिहाना कलाम से हम तमाम सामईन को महसूस फरमाए।